मैंने सोचा भी नहीं था कि मीशो से मुझे इतना प्यारा इयरिंग सेट रिसीव होगा और वो भी इतने कम प्राइस में। ओ माय गॉड, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इस इयरिंग को पहनने के लिए। आप देख सकते हैं कि कितना प्यारा है और इसे इंडियन वेस्टर्न ड्रेस के साथ अपन आराम से वियर कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं। आपको अगर इसकी लिंक चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिंक या पिक भी जरूर टाइप कीजिएगा। थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।